वेलकम दोस्तों, स्वागत है आप सभी का साउथ मूवी न्यूज़ यूट्यूब चैनल पर। तो दोस्तों, मैं आज आप लोगों को बताने वाला हूं 5 नई साउथ की हिंदी डब मूवीज़ के बारे में। इन 5 मूवी में से 4 मूवी यूट्यूब पर अवेलेबल हो चुका है एंड एक बड़ी मूवी का मैं आप लोगों को अपडेट देने वाला हूं। एंड दोस्तों, इसके साथ साथ आप लोग के डिमांड पर एक मोस्ट अवेटेड हॉलीवुड मूवीज़ के बारे में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। दोस्तों, इसलिए मैं आप लोग को रिकमेंड करूँगा कि आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक वीडियो को ज़रूर वॉच करिएगा। चैनल पर नए विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ साथ बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिएगा। वीडियो को पसंद आने पर वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा। तो चलिए तो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। नंबर एक पर मूवी आई थी इपादे वेलम, जो कि 2017 में रिलीज हुई ड्रामा एक्शन थ्रिलर क्राइम मूवी थी। इसमें के लीड स्टार्स में आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं उदयनिधि, मंजिमा मोहन सूरी। इसमें के लीड स्टार्स में आप लोग को देखने को मिल सकता है। दोस्तों, अगर आप लोग एक्शन थ्रिलर कॉमेडी मूवी देखना पसंद करते हैं तो आप इस मूवी को जोर देखिए। ये मूवी आप लोगों के लिए बेस्ट एंड बहुत ही बढ़िया मूवी रहने वाली है। बात करें इस मूवी की IMDb रेटिंग की, इस मूवी को IMDb रेटिंग की तरफ से 5.8 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है, जो कि बढ़िया एंड अच्छी रेटिंग मिली है। इस मूवी की डबिंग कंप्लीट करवाई है रुद्रा साउंड एंड सॉल्यूशन डब स्टूडियो में। इस मूवी की डबिंग कंप्लीट करवाई है और इस मूवी को हिंदी डब वर्जन का टाइटल का नाम रखा गया है रिवॉल्वर राजा 2 के नाम से। इस मूवी को हिंदी डब वर्जन में टाइटल दिया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो ये मूवी अनऑफिशियल यूट्यूब पर अवेलेबल हो चुका है। अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो मूवी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा। नंबर दो पर मूवी आती है थिब्रम, जो कि 2012 में रिलीज हुई एक्शन क्राइम थ्रिलर मूवी थी। इसमें के लीड स्टार्स में आप लोगों को देखने को मिल सकते हैं दिलकर सलमान, श्रीनिवासन, विनय। इसमें के लीड स्टार्स में आप लोगों को देखने को मिल सकता है। दोस्तों, अगर आप लोगों को बता दें, अगर आप लोग क्राइम थ्रिलर एक्शन मूवी देखना पसंद करते हैं तो आप इस मूवी का देखिएगा जरूर। ये मूवी बहुत ही अच्छी मूवी है दोस्तों। बात करें इस मूवी की IMDb रेटिंग की, इस मूवी को IMDb रेटिंग मिले 6.5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है, जो कि बढ़िया शानदार की रेटिंग मिली है। बात करें इस मूवी की डबिंग की तो इस मूवी की जो डबिंग कंप्लीट करवाई है वेनेस मूवीज़ के यूट्यूब वालों ने इस मूवी की डबिंग कंप्लीट करवाई है और इस मूवी को सेम नाम से डब करवाया गया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो ये मूवी ऑफिशियल यूट्यूब पर अवेलेबल हो चुका है। अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो मूवी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इस मूवी को वेनेस मूवीज़ के यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। नंबर तीन पर मूवी आई थी तेलुगा बाय, जो कि 2013 में रिलीज हुई एक्शन रोमांस ड्रामा मूवी थी। इसमें के स्टार्स में आप लोगों को देखने को मिल सकता है तेनिस रामैया, तोसी कोसक। इसमें के स्टार्स में आप लोगों को देखने को मिल सकता है। दोस्तों, अगर आप लोग एक्शन रोमांस मूवी देखना पसंद करते हैं तो आप इस मूवी को देख सकते हैं। दोस्तों, एक एवरेज मूवी है। बात करें इस मूवी की IMDb रेटिंग की, इस मूवी को IMDb रेटिंग मिली है 3.4 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है, जो कि एवरेज रेटिंग मिली है। बट अगर आप लोग रोमांस एक्शन मूवी देखना पसंद करते हैं तो आप इसमें को एक बार देखिएगा ज़रूर। बात करें इस मूवी की डबिंग की तो इसमें की जो डबिंग कंप्लीट करवाई है पेनमूस की यूट्यूब वालों ने जो इसमें की डबिंग कंप्लीट करवाई है और इसमें को हिंदी डब वर्जन में टाइटल दिया गया है तो देसी छोरा के नाम से इसमें को हिंदी डब वर्जन में टाइटल दिया गया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो ये मूवी ऑफिशियल यूट्यूब पर अवेलेबल हो चुका है। और आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो मूवी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को लिंक मिल जाएगा, या फिर आप दोस्तों पेनमूस के यूट्यूब चैनल पर जाकर इस मूवी को देख सकते हैं। मूवी है द लवर, जो कि 2018 में रिलीज हुई रोमांस कॉमेडी एक्शन मूवी थी। इसमें के लीड स्टार्स में आप लोगों को देखने को मिल सकता है राज तरुण, ऋतिक कुमार, संजू। इसमें के लीड स्टार्स में आप लोगों को देखने को मिल सकता है। दोस्तों, अगर आप लोग रोमांस कॉमेडी एक्शन मूवी देखना पसंद करते हैं तो इस मूवी को जोर देखिएगा। ये मूवी बहुत ही बढ़िया शानदार मूवी है दोस्तों। बात करें इस मूवी की IMDb रेटिंग की, इस मूवी को IMDb रेटिंग की तरफ से 5 में से 6 की रेटिंग मिली है, जो कि बहुत ही बढ़िया शानदार रेटिंग मिली है और इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा लोगों को ये मूवी पसंद आई थी यार। स्पेशली इस मूवी को ऑडियंस की तरफ से मूवी को बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स मिली थी और क्रिटिक्स की तरफ से बहुत ज़्यादा अच्छे पॉजिटिव रिव्यूज़ भी मिली थी। तो ये मूवी बहुत ही बढ़िया मूवी है। बात करें इस मूवी की डबिंग की तो उस मूवी की जो डबिंग कंप्लीट करवाई है आदित्य मूवीज़ के यूट्यूब वालों ने इस मूवी की जो डबिंग कंप्लीट करवाई है और इस मूवी को हिंदी वर्जन का टाइटल का नाम रखा गया है रेवल खिलाड़ी के नाम से। इस मूवी को हिंदी वर्जन में टाइटल दिया गया है दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस मूवी को देखना चाहते हैं तो मूवी का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा, या फिर आप इस मूवी को आदित्य मूवीज़ के यूट्यूब चैनल पर जाकर देख सकते हैं। नंबर पाँच पर मूवी आती है कंदरम कुंदन, जो कि 2019 में रिलीज हुई क्राइम थ्रिलर एक्शन मूवी थी। इसमें के लीड स्टार्स में आप लोग को देखने को मिल सकते हैं सुपरस्टार विक्रम,
अक्षरा हसन एंड विकास इसमें की स्टार्स में आप लोगों को देखने को मिल सकता है। दोस्तों आप लोगों को बता दें, एक मल्टी स्टारर मूवी है और इसमें को क्रिटिक्स एंड ऑडियंस ने मूवी को बहुत ज़्यादा पसंद की थी। स्पेशली इसमें को ऑडियंस की तरफ से मूवी को बहुत ज़्यादा रिस्पॉन्स मिली थी। बात करें इस मूवी की IMDb रेटिंग की, इसमें को IMDb रेटिंग मिली है 5.8 आउट ऑफ 10 की रेटिंग मिली है, जो कि अच्छी खासी रेटिंग ही मिली है। बात करें इसमें की हिंदी राइट्स की, तो दोस्तों इसमें की हिंदी राइट्स को खरीदा है गोल्डमाइन टेलीविजन प्राइवेट लिमिटेड ने इसमें की हिंदी राइट्स को खरीदा है और इसमें की डबिंग ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुकी है। दोस्तों जैसे इस मूवी से जुड़ी रिलीज निकल कर आएगी या इससे जुड़ी कोई न्यूज़ आएगी तो हम आपको इसकी अपडेट बता देंगे। दोस्तों ये कंफर्म है कि ये मूवी आप लोगों को साल 2020 के फरवरी मंथ तक ये मूवी आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। दोस्तों जैसा कि मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में बताया था कि मैं आप लोगों को एक मोस्ट अवेटेड हॉलीवुड मूवीज़ के बारे में बताने वाला हूँ। जी हाँ दोस्तों, अगर आप लोग सुनहरी लोमड़ी मूवी को हिंदी डब में देखना चाहते हैं तो ये मूवी यूट्यूब पर अवेलेबल हो चुका है। अगर आप इस मूवी देखना चाहते हैं तो मूवी का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आप लोग को लिंक मिल जाएगा एंड उसके साथ साथ मैं आप लोग को डाउनलोड लिंक भी प्रोवाइड करा दूंगा। दोस्तों आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा। तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।